आज़ाद डिजिटल बुनेर से मैं हूं आपके साथ ज़ाहिर महमूद। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं बटाई में और ख़ास तौर पे एक मार्केट है जहां पर हमारे साथ ये जो साहिब मौजूद हैं, इनका ये कहना है कि यहां से अब तक 9 लाशें निकाली जा चुकी हैं और अभी तक जो है वो मलबा नहीं हटाया जा सका। कोई हुकूमती कारिंदा या कोई हुकूमती इदारा इनकी इमदाद को नहीं पहुंच रहा। आज 5वां दिन है सैलाब आए हुए। इनसे हम बात करते हैं और जानते हैं कि यहाँ पे क्या सूरत हाल है। अस्सलाम वालेकुम जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं यहाँ पर ये हमारा मार्केट है, 6 दुकानें हैं। 4 दुकानें वेल्डिंग के थे और 2 दुकानें जो है ना ये इलेक्ट्रिशियन और हार्डवेयर के। ये दुकानें मलबे से भरे हुए, 3 दिनों में इससे 9 लाशें निकाले गए हैं। अभी भी मलबा पड़ा हुआ है। मुझे छोटी मशीनरी की ज़रूरत है, हाथ पाँव की खिदमत की ज़रूरत कोई भी नहीं है। यहाँ पे मलबे पे अभी 3 दिन से रेस्क्यू वाला और गुत्ते यहाँ पे आए थे कि यहाँ पे शक है, वहाँ पे दरख्त और ये मलबे पड़े हुए कि यहाँ पे कुछ ना कुछ है। जब 9 लाशें निकाले गए तो अभी भी मुझे वहाँ पे शक है कि वहाँ पे कुछ ज़्यादातर लोग वो अभी भी लापता है। और वहाँ वो तुम खुद देख लीजिएगा, यहाँ पे अभी भी शक है कि यहाँ पर इंसान कुछ मैयत पड़े होंगे यहाँ पर। कितनी दुकानें हैं, कितनी को बड़ी मार्केट है, इतना मलबा कितने दिनों से पड़ा हुआ है, तो अब तक आपने खुद भी कुछ नहीं निकाला? वैसे तो ये मार्केट है बहुत बड़ा, इसमें से हमारे 6 दुकानें हैं। हमारे दुकान से 6 दुकानें में से तकरीबन 9 लाशें निकाले गए। उसके पीछे जो मार्केट है अभी भी मलबे से भरा हुआ पड़ा हुआ है, आप देख लीजिएगा। हमें ज़रूरत है छोटी मशीनरी का या इंसानी खिदमत का, जब बेलचा गेंदरी चलाए वो मलबा हटाए ताकि उसमें देखे कि कुछ है कि नहीं है। अभी भी शक है, गुत्ते आ रहे कह रहे कि यहाँ पर कुछ ना कुछ है, गुत्ते आके भूख रहे हैं, उस पे कुछ ना कुछ शक है हमें। तो ये तो ट्रेंड कुत्ते होंगे ना, कौन ला रहा है यहाँ पे चेक करने? वो रेस्क्यू वाला और आर्मी वाला खुद यहाँ पर आके देखे, और उनके साथ भी ना बेलचे ना गिनती, मगर सिर्फ आके देख ले। वो कह रहे ये जब 9 लाशें निकले, इसमें भी 3 लाशें जो है ना रेस्क्यू को गुत्ते ने निकाला है। वहाँ पे भूख रहे थे और चीखे मार रहे थे। वहाँ से जब सरसरी बेलचा मारा तो वहाँ से लाश निकला, दूसरे जगह पे मारा तो वहाँ से लाश निकला, तीसरे जगह पे मारा वहाँ से लाश निकला। 9 लाशें यहाँ से निकले। अभी भी आप देख लें उस मलबे पे, अभी भी मुझे शक है कि वहाँ पर 5 दिन हो गए हैं सैलाब आए हुए। कोई हुकूमती नुमाइंदा, कोई MP MNA, कोई तहसील नाज़म, कोई डिस्ट्रिक्ट नाज़म आपके पास नहीं आया आपकी इमदाद करने? नहीं। वैसे तो यहाँ का जो इंतज़ामिया है और बार मर्दान स्वाद बुनेर पिशावर के जितने भी अवाम आ रहे हैं वो सब लगे हुए हैं, मगर इतना लोग नहीं कि ताकि घर घर पहुँच जाए। और यहाँ का जो सरबराह है नाजिम साहब और MPA साहब, वो भी लगे हुए हैं बिशुणे की तरफ। बहुत मैयत और बहुत नुकसान हो, जानी नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ है, वो लगे उधर फंसे हुए। यहाँ पर भी हमें ज़रूरत है कि ताकि इंसानी खिदमत और इंसान हाथ पाँव बेलचे के काम करे ताकि वहाँ से ये मलबा हटा ले। बटाई में वैसे भी बड़ा नुकसान हुआ है, जिस तरह बिशोने में हुआ है। तो बटाई में कितनी कोई ओवरऑल लाशें जो है वो निकली हैं, अभी तक कितना नुकसान हुआ है यहाँ पे? वैसे तो लाशों का तादाद मालूम ही नहीं। कई खानदान ऐसे हैं कि वो उसका लापता है, अभी भी गायब है। और वैसे बेशुमार के जो लोग मरे हैं उसका भी तादाद मालूम नहीं। तब तादाद मालूम हो जब लाशें पूरा जमा हो जाए, पूरा लोग मिल जाए, तब तादाद मालूम होगा। वैसे तो सैकड़ों लोग मर चुके हैं और सैलाब के जरिए तबाह हो चुके हैं लोगों तो के। आप ये जो अंदर से मलबा निकाल रहे हैं, खुद निकाल रहे हैं अपनी मदद आपके तहत? हम अपने ख़ानदान और अपने दोस्तों को जमा करके ये मलबा निकाल रहे हैं, अपना कोशिश कर रहे हैं, सारा मलबा निकाले, मगर हमारे बस के बाहर है। वो मलबा बहुत ज़्यादा है। हमारा ये मार्केट नीचे जब 20 दुकानों का मार्केट अंडरग्राउंड में भरा हुआ। अल्लाह आपका आमीन। नासर नाज़रीन, ये बटाई में ये सूरत हाल है कि इनकी मार्केट में कई दुकानें जो उनमें मलबा अभी तक मौजूद है। आज 5 दिन हो चुके हैं सैलाब को, लाशें यहाँ से कई निकाली जा चुकी हैं और कई लाशों का जो है वो तखमीना यहाँ पर लगाया जा चुका है। चूँकि पाक आर्मी के जो कुत्ते यहाँ पर आए हैं, उन्होंने जब सूंघा है तो उन्होंने मजीद इनको कुछ इशारे दिए हैं कि यहाँ पर कुछ लाशें मौजूद है, मगर इतना मलबा है कि ये अपनी मदद आपके तहत निकालने की कोशिश कर रहे हैं, मगर अभी तक सारा मलबा नहीं निकाल सके। हुकूमती इदारों की नाअहली ये है कि वो अभी तक यहाँ पर ना मशीनरी लेकर आए हैं, ना खुद यहाँ पर आए हैं। ये यहाँ की सूरत हाल है बटाई की। हम आगे भी लेकर जा रहे हैं, आपको वहाँ की भी ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करते हैं। तब तक देखते रहिए आज़ाद डिजिटल। खुदा हाफिज़।